ब्रीड का सीजन आ गया है। हमने इनके बॉक्स भी लगाए हुए हैं जिसमें ये ब्रीड करेंगे। ये बहुत खूबसूरत परिंदा है। अगर इसकी गर्मी की सब्जी की बात की जाए, ये गाजर आदि और खीरा वो भी आधा, चावल उबले हुए, खाते हैं। अगर इनके फ्रूट की बात की जाए, अमरूद बहुत शौक से खाते हैं।